request all of you to kindly please take your seats. My name is Sufi and I extend a very warm welcome to all of you. This is going to be the starting of this convention for today. Eventsthan 2017, the annual Forum Convention, Federation of Rajasthan Event Managers. And it's been 3 years, I've been personally noticing the whole team of Forum, jo itni tallinta se tanmayata ke saath lage rehte hain, and they actually are doing something for the event managers of the country. May I request all of you to kindly please put your mobile phones on a silent mode. It is now going to be the time to start the ceremony, and let me now request the ultra talented, the super talented, a mesmerizing singer, performer, the name that has traveled the world, the globe, the man who's taking the name of our country to all the different places of the globe. May I now request Mame Khan Sahab to kindly please come up onto the stage and start the ceremony with the national anthem. May I request all of you to please stand on your seats for the national anthem. Thank you. जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता पंजाब सिंध गुजरात मराठा मारवाड़ उत्कल गंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग तब सुबिना में जागे तब सुबिया So let's now formally start the function, and for the lamp lighting ceremony, let me have the honor of requesting the president of Forum to kindly please escort our guests for the lamp lighting ceremony. May I request the election commissioner of US government and our guest of honor, Ms. Christy McCormick, to kindly please come up onto the stage for the lamp lighting ceremony. I would also like to request national spokesperson of BJP and our very esteemed guest, Chief Guest Sahab, Shri Shahnawaz Hussain Sahab, to kindly please come up onto the stage, sir. I would also like to request the General Secretary of Forum, Harpreet Singh Ji, to kindly please come up on the stage for the lamp lighting ceremony, and also Mr. Rituraj Khanna from Q Events to please come up onto the stage, sir. May I also request Rituraj Khanna ji to kindly please welcome our chief guest, Shahnawaz Hussain Sahab, by presenting a bouquet to him. Can we all have a loud round of applause here? I would now like to request Arshad Hussain Saab, the president of Forum, to please present a memento to our esteemed guest. Ms. Christy McCormick is here, our guest of honor. Welcome, ma'am. Arshad ji is now going to be presenting a memento, a token of love, a token of thanks to our chief guest. Abhi to aagaaz hai, ye shuruaat hai, aur aapki shuruaat mein agar josh nahi hoga, to maza nahi aayega. I think you all are the people who are
the ones who induce energy into the people, you're the event managers, so aap logon se to energy ki bilkul kuch kami honi nahi chahiye. Isliye taaliyan honi chahiye, zordar honi chahiye. This is just the beginning. And I would now like to request Arshad, Hussain sahab to kindly please give the keynote and the welcome address. Arshad sir, please. Thank you so much, Darpan. Sufi. I would like to welcome on behalf of Federation of Rajasthan Event Manager, our dear leader and national spokesperson of BJP, Janab Shahnawaz Hussain Sahab, Christy Ma'am, Rituraj Sir, and all the speakers and dignitaries present over here. एक इवेंट इंडस्ट्री के कन्वेंशन में जब तक पूरी इंडस्ट्री साथ में जुड़कर काम नहीं करती तब तक कोई भी कन्वेंशन या इस तरीके की कोई भी चीज़ मुमकिन नहीं है. आज से तीन साल पहले व्हेन वी हैव डिज़ाइन द फर्स्ट फोरम कन्वेंशन वी वर नॉट प्रिटी श्योर अबाउट द शेप जो आज हमको यहाँ पे इतना बड़ा दिखाई दे रहा है. दो साल हमने फोरम का कन्वेंशन किया इवेंट स्थान के नाम से, जैसा आप सभी लोग जानते हैं इट इज़ बिकम ए ब्रांड नेम. अब की बार जब हमने फोरम का कन्वेंशन डिज़ाइन किया और एग्जीको के अंदर हमारी बात चल रही थी तब ज़्यादातर मेरे एग्जीक्यूटिव मेंबर, मेरे साथी, मेरे पिलर्स जो हमेशा मेरे साथ खड़े रहते हैं, उन लोगों का कहना था कि सर ईएमआई इज़ गोइंग ग्लोबल, दे आर गोइंग टू एंटालिया. सर ईएमएफ इज़ गोइंग टू रास अल खैमा. Sir, WoW is going to Dubai. Everyone is, you know, global. तो सर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया कि सब जहाँ जा रहे हैं क्यों ना उन सब लोगों को यहाँ बुलाया जाए. तो हमने we have called the globe to Rajasthan. We'll not go anywhere. The globe will come to us. That is the power of Rajasthan. That is the power of Forum. बहुत से लोगों ने, बहुत से हमारे साथी दे नॉर्मली आस्क अस कि भाई इस तरीके की कन्वेंशन की ज़रूरत क्यों पड़ती है. मुझे एक अब्राहम लिंकन का एक छोटा सा कोट याद आता है. एक पेड़ काटने के लिए अब्राहम लिंकन ने कहा था कि अगर मुझे एक पेड़ काटने के लिए 6 घंटे दिए जाएं, तो मैं 4 घंटे अपनी कुल्हाड़ी को, उसकी धार को तेज़ करने में लगाऊँगा. तो ये कन्वेंशन बिल्कुल वही प्रोसेस है. हम 4 घंटे, हम अपना ज़्यादा वक्त अपने साथियों की धार को तेज़ करने में लगा रहे हैं और हम चाहते हैं कि उनकी धार इतनी पैनी हो कि एग्जीक्यूशन आसान हो. अभी मैं शाहनवाज हुसैन साहब के साथ जब रूम में बैठा था तब भी यही बात चल रही थी. सर को बहुत बहुत ज़्यादा आइडिया है अपने इंडस्ट्री के बारे में. काफ़ी बातें उन्होंने हमसे शेयर की. ही नो एवरीथिंग अबाउट मारवाड़ी कल्चर एंड मारवाड़ी वेडिंग्स एंड ही हैज़ गिवन प्रिटी गुड सजेशंस टू अस. वील डेफिनेटली फॉलो सर दोज पॉइंट्स. मेरी दो छोटी छोटी सी तवक्को हैं मेरी इंडस्ट्री से. आज मेरे को एड्रेस करने का मौका मिल रहा है तो मेरी बहुत दो छोटी उम्मीदें हैं, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ. द फर्स्ट, वी हैव टू बी लिटिल मोर रिस्पॉन्सिबल. हमको थोड़ा सा इवेंट मैनेजर्स को ज़्यादा जिम्मेदार बनना पड़ेगा. हम माना जाता है कि सोसाइटी की वो क्लास है जो थोड़ा बेहतर सोचती है, जिसके पास बेहतर आइडियाज़ हैं, जो बेहतर एग्जीक्यूट करती है, जो बिल्कुल टाइम बाउंड एक्टिविटी कर सकती है. तो मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि देयर मस्ट बी सम काइंड ऑफ अ गाइडलाइन, सम काइंड ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ फॉर इवेंट मैनेजर्स एज वेल. ये हमारी विद इन द कम्युनिटी वी आर टॉकिंग. मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा सा एनवायरमेंट को लेके, थोड़ा सा पावर कंजम्पशन को लेके और थोड़ा सा फूड वेस्ट को लेके, ये तीन मेरी आपसे रिक्वेस्ट हैं. स्पेशली आज मुझे आपसे बात करने का मौका मिला है तो आप उन पर ध्यान दें ख़ासतौर से, क्योंकि जब आप वेडिंग्स करते हैं, जब आप बड़े इवेंट्स करते हैं तो ये तीनों चीज़ें हम लोग जानते हैं कि इन तीनों चीज़ों का वेस्टेज होता है. तो हमें इनका ख्याल रखना चाहिए. जब से LED आई है पावर कंजम्पशन वाला मामला बहुत ज़्यादा कंट्रोल हुआ है, बट फूड वेस्ट इज़ स्टिल अ कंसर्न. तो हमें उसके ऊपर काम करना चाहिए. इस तरीके के कन्वेंशन जब भी होते हैं नॉलेज शेयरिंग होती है, बातचीत होती है, हम लोग एक दूसरे से मिलते हैं और हम लोग अपने आइडियाज़ यहाँ पे शेयर करते हैं.
हमने आपकी बार जेरोम को, मरीना को, लॉन्ग को, निकिता गांधी को, जो हमारे अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल लेवल के यहाँ पे स्पीकर्स हैं, उनको आज को बुलाया है यहाँ पे आपसे बात करने के लिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग बहुत एंजॉय करेंगे, मेरी बातों का आप लोग ध्यान रखेंगे। ये तीन मैंने आपसे पॉइंट्स कहे हैं कि हम एनर्जी बचाएंगे, हम फूड वेस्टेज रोकेंगे और हम कोशिश करेंगे कि एनवायरनमेंट फ्रेंडली हमारे इवेंट हो। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। थैंक यू। थैंक यू सो मच सर। It gives me immense pleasure now to request the Honorable Secretary of Forum, Harpreet Singh Ji, to please come up onto the podium and brief us about Forum and Eventsthan 2017. Harpreet sir, you're kindly requested to please brief us about Eventsthan 2017. Sir. Good evening, good morning, everybody. First of all, I would like to welcome our chief guest, Shri Shahnawaz Hussain Ji, the national spokesperson BJP, to honor us for this third annual convention of Forum Eventsthan 2017. And along with, we have our international and national speakers from the event industry who have traveled all the way from different parts of the globe to attend this convention. I sincerely thank them on behalf of Forum to take up part in this annual Forum convention. Not being much long, I'll be a little specific and crisp on the basics of Forum. Forum, as we all know, has been into existence since 2014 and has been working for the betterment of the Rajasthan event industry. I'll share some major focal points of Forum to the house. First of all, I would say it is a no big daddy club, and we have all our esteemed members and our partners on equal platform, and we are shaping the Rajasthan industry and the other verticals of which are related to our event industry. Our major focus is the bonding among the members and partners who contribute a lot to strengthen the present challenges of our industry and are trying to obtain maximum positive results. The other key point is to make the upcoming aspirants of the industry, the upcoming team of the event managers and the people related to the industry, to aware about the in and outs of the work culture, as we are facing enormous challenges in the present scenario of our event industry. And last but not the least, we are regularly aligning training sessions, seminars to educate our young breed to obtain the most sustainable and progressive lesson to operate in the market. Now I would like to share some details for Eventsthan 2017, but not on verbal notes, but with some amazing visuals designed for this convention. Thank you so much, sir. And this brings us to the formal presentation by Tourism Department of Rajasthan. So can we have a loud round of applause for Tourism Department, and let's have their formal presentation, please. This is something that I was waiting for since a long time, aur maine suna tha ki iske andar kafi kuch hame dekhne ko milne wala hai, bahut sare rang hame Rajasthan ke yahan par dekhne ko milne wale hain. Honorable Shri Shahnawaz Hussain Saab, National Spokesperson of BJP, Mrs. Christie, Chief Election Commissioner, USA, Mr. Arshad Hussain, President Forum, Mr. Harpreet, Secretary Forum, Delegates Forum, distinguished guests, press and media, ladies and gentlemen, a very warm good morning to you. Well, let's have some glimpses of Rajasthan. May I request you to kindly play the AV? Thank you so much. Thank you. Can I have the presentation start, please?
Well, gentlemen, when we talk about Rajasthan and Eventsthan, it's all about tourism products, what we have you to offer. So let's just go quickly on the products that tourism has in Rajasthan and offering you as Eventsthan. This is a land of plenty which offers a lot of things as Eventsthan. The advantage of Rajasthan as Eventsthan, it's a great venue for MICE, great venue for royal weddings. It's highly connected and we have expertise in it. It is my immense pleasure now to request our honorable chief guest, Shri Shahnawaz Hussain Sahab, to kindly please come upon the podium and address the gathering, sir. Eventsthan event ke andar maujood janab Arshad Hussain Sahab, jo president hai forum ke, Harpreet Bagga Sahab, Mrs. Christie, Rituraj जी यहाँ पर आए हुए राजस्थान ही नहीं पूरे हिंदुस्तान और बाहर से भी आए हुए सारे इवेंट कंपनीज मैं मधु जी का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया कि अरशद साहब से और बग्गा साहब से मुलाकात हुई राजस्थान जब इवेंट स्थान कहते हैं तो राजस्थान से बढ़कर हिंदुस्तान में जितने भी इवेंट होते हैं उसका 80% तो राजस्थान में ही होता है इसलिए इसको इवेंट स्थान कहना वाजिब है सही नाम दिया है और इवेंट का मतलब ये है क्रिएशन आजकल पहले ज़माने में और आज के ज़माने में बहुत सारा अंतर है जो अभी राजस्थान टूरिज़्म के एडवर्टीज़मेंट में आपको दिखा है सच में राजस्थान बहुत बदला है आगे बढ़ा है राजस्थान की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे सिंधिया देश की विदेश मंत्री रही हैं कई विभागों की मंत्री रही हैं और वो चीज़ों को अच्छे से समझती जो लोग कुछ साल कबल जयपुर आए होंगे और आज जयपुर आते होंगे तो अंतर साफ दिखता है कि किस तरह राजस्थान बदल रहा है और राजस्थान के अंदर ज़्यादातर लोग ऐसे टूरिस्ट जितने आते हैं गोवा जाते हैं या राजस्थान आते हैं हमारे हिंदुस्तानियों के अंदर एक बात है कि हम अपनी चीज़ों से ज़्यादा मैं नेपाल के बॉर्डर का हूँ तो मुझे याद है कि बचपन में लोग कपड़े ख़रीदने बॉर्डर पार करते थे जाके टूथपेस्ट भी लाना है तो नेपाल से ले आते थे बाद में पता लगा कि उससे अच्छा तो हमारे हिंदुस्तान में ही मिलता है जो इंडियन टूरिस्ट है वो हिंदुस्तान में कितनी जगह देखी ये उनको ज़्यादा नहीं मालूम लेकिन स्टेटस सिंबल है स्कूल में बच्चे पूछते हैं कि इस मौसम में आपके फैमिली के लोग कहाँ गए तो एक दबाव रहता है कि बताना कि यूरोप गए या यूएस गए या ईस्ट की तरफ गए और अगर आप दुनिया में जाएं तो वहाँ के लोगों को लगता है कि भारत को जाएं भारत को खोजें मुझे नहीं लगता कई बार दिल्ली में आप जाएं बहुत से दिल्ली के लोगों से पूछें आपने लाल किला देखा कुतुब मीनार देखा तो जो रहने वाले हैं वो नहीं देख पाते जो बाहर से लोग आते हैं वो पहले वहाँ जाकर उसको देखने का काम करते इसी तरह से राजस्थान में भी अगर राजस्थानी जो जयपुर के रहने वाले हैं उनसे पूछा जाए आप कभी खेमसर गए आप कभी बहुत से ऐसे फोर्ट हैं जहाँ उदयपुर जोधपुर तो हर कोई जा सकता है लेकिन बहुत सी ऐसी जगह है जहाँ राजस्थान के लोगों ने भी राजस्थान की वो खूबी नहीं देखी जो
बाहर से आए हुए लोगों ने देखी। इसी तरह हिंदुस्तान में भी, अगर हिंदुस्तानियों से 125 करोड़ का मुल्क है, यहाँ टूरिज्म के नाम पर रिलीजियस टूरिज्म तो है, लोग तिरुपति जाते हैं, अजमेर शरीफ जाते हैं, लोग काशी जाते हैं, पुष्कर भी जाने वाले, क्योंकि ब्रह्मा जी से बहुत ज़्यादा शक्ति प्राप्त नहीं होती तो लोग काशी ज़्यादा जाते हैं, पुष्कर कम आते हैं। क्योंकि आप देख लेंगे, लोग साईं बाबा साहब के यहाँ बहुत बड़ी तादाद में लोग जाते हैं, तो वहाँ टूरिज़्म डेवलप हुआ। लोग तिरुपति बहुत बड़ी तादाद में जाते हैं, तो वहाँ टूरिज़्म डेवलप हुआ है। इस देश की जीडीपी में टूरिज़्म का बहुत बड़ा रोल हो सकता है, लेकिन वो फैसिलिटीज़ हम नहीं दे पाए बहुत सालों से। लेकिन मैं अब कह सकता हूँ, हमारे मुल्क की खुशकिस्मती है कि हमें एक ऐसा लीडर नरेंद्र मोदी जी के तौर पर मिला है, जो भारत की मार्केटिंग पूरी दुनिया में ऐसी की है कि आज भारत पहले से ज़्यादा, हम इज़्ज़त के लायक थे, हैं, लेकिन और इज़्ज़त की निगाहों से पूरी दुनिया में देखे जा रहे हैं, क्योंकि भारत का नाम रोशन हुआ है। अगर मुझे याद है कि जब मैं सिविल एविएशन मिनिस्टर था वाजपेयी जी के दौरे इख्तदार में, तो जब मैं जयपुर आया था तो जयपुर के बहुत से इवेंट के लोग, ज्वेलरी वाले लोग, जेम्स उस वक्त मिले थे मुझे। उन्होंने कहा एक जयपुर से दुबई की फ़्लाइट शुरू हो जाए तो जयपुर का टूरिज़्म को बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, इवेंट को बहुत पर लगेंगे। और मैंने पहली इंटरनेशनल फ़्लाइट जयपुर से दुबई, उसकी शुरुआत की। लोगों ने कहा यहाँ से अगर बैंकॉक की फ़्लाइट हो जाए तो राजस्थान को पर लगेंगे। हमने वो भी शुरू किया, हमने हज की फ़्लाइट भी शुरू की। लेकिन आज जयपुर एक ऐसा केंद्र बन गया है कि हिंदुस्तान की राजनीतिक राजधानी दिल्ली होगी, लेकिन टूरिज़्म की राजधानी जयपुर ही है। पूरे दुनिया से लोग आते हैं। हिंदुस्तान आए तो लोग कहते हैं हिंदुस्तान जाना है, और पूछिए हिंदुस्तान में कहाँ जाना, तो हिंदुस्तान का मतलब राजस्थान जाना है। अब तो मैं विषय पे आता हूँ, इवेंट पे, कि ज़्यादातर जो इवेंट कंपनीज़ हैं, पहले तो शादियाँ होती थी तो पूरे गांव से बर्तन जमा किए जाते थे, चौकी जमा की जाती थी, रहने के इंतज़ाम किए जाते थे। भारतीय संस्कृति, राजस्थान में भी ऐसा होगा, हमारे बिहार में तो इसी तरह था। लेकिन अब सिर्फ टेंट से काम नहीं चलता, कोई भी शादी हो, दूल्हा दुल्हन जितने ज़रूरी हैं उतना इवेंट कंपनी भी ज़रूरी है। पहले लोग इवेंट कंपनी तय करते हैं, फिर रिश्ता पक्का करते हैं। यहाँ पर ऋतुराज जी बैठे हैं, बड़ी कंपनी हिंदुस्तान की, बग्गा साहब की भी, अरशद साहब की भी, और मुझे मौका मिलता है कई जगह जाने का, तो मैं देखता हूँ परफेक्शन कितना है। आज इंडिया की जो इवेंट की कंपनियां हैं, लोग अगर कहीं और भी जाएं तो इंडियन कंपनी को ही मौका देते हैं, उनको पता है ये अच्छे से करेंगे। कोई राजस्थानी नाइट एक बार होगा, पंजाबी नाइट एक बार होगा, एक एक चीज़ों को करना। अब तो सियासतदान भी बिना आप लोगों के, हमारा भी अब काम चलता नहीं। वो दौर अलग था जब पोस्टर हम लोग लगाते थे, वॉल राइटिंग करते थे। अब तो सुबह शाम में तय करें कि पिंक सिटी में किस तरह का इवेंट होना है, सुबह तक एक एक बच्चे को वो मालूम होगा। इसमें बहुत बड़ा रोल इवेंट वालों का भी, कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है, इसलिए इवेंट से जुड़े लोग बैठे हैं। मुझे पता है आप इसके बहुत माहिर लोग होंगे,
हम सियासतदानों को ये भ्रम रहता है कि हमें सब कुछ आता है, क्योंकि हम सब जगह जाते हैं। आप जिस क्षेत्र में हैं उस क्षेत्र पर फोकस करते हैं, हम लोगों को जो कुछ नहीं भी आता है उस पर भी हम लोग महारत का दावा करते हैं। तो मैं ये कह सकता हूँ कि सिर्फ अभी मैं बातचीत करते हुए इनको रूम में कह रहा था कि तीन डेस्टिनेशन यहाँ के बड़े मशहूर हैं जो हिंदुस्तान को के इवेंट में बड़ा रोल अदा करते हैं, जयपुर, उदयपुर, जोधपुर। लेकिन राजस्थान में ऐसी 100 जगह होगी जिसके अंदर इनोवेशन हो सकता है, जिसके अंदर आप कोशिश कर सकते हैं। 40 का ग्रुप, 50 का ग्रुप, 100 का ग्रुप, एनिवर्सरी मनाने वाले लोग, बर्थडे मनाने वाले लोग, ग्रुप में इकट्ठा जाने वाले लोग, और उसकी इतनी प्रॉपर्टीज़ हैं राजस्थान के अंदर कि जिन्होंने उदयपुर, जोधपुर, जयपुर देखा हो, अगर उन छोटी प्रॉपर्टी जो 30, 40, 50 रूम की प्रॉपर्टीज़ है उसको अगर एक बार विज़िट कर लें तो वो जयपुर, उदयपुर, जोधपुर को भूल सकते हैं। लेकिन उस पर बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है। हमारी राजस्थान की सरकार वसुंधरा राजे सिंधिया उस पर बहुत काम कर रही है। मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि हर क्षेत्र में आपने काम करके दिखाया, खासकर जो इंडियन कंपनीज़ हैं उनको मैंने कई बार यहाँ आने की भी वजह, यहाँ का जो कनेक्शन है कि मैं इसमें आया, उसमें भी मैं एक शादी में गया था, वहाँ मधु जी से मुलाकात हुई, मैंने देखा परफेक्शन कितना है, घर के लोग किसको कब आना है, घर से आने से लेकर रिजर्वेशन तक, रिजर्वेशन से लेकर रिसीव करने तक, रिसीव करने से लेकर शादी में पहुंचने तक, एक एक चीज़ों का ध्यान कंपनी रखती है। और उन चीज़ों का ध्यान रखकर मुझे, मैं कभी जब भी कहीं जाता हूं तो सीखने की कोशिश करता हूं, और उसमें मैंने सीखा कि कितना परफेक्शन, और उसी का नतीजा है कि आज आप एक बड़ा सेमिनार कर रहे हैं। इवेंटस्थान जो 2017 है ये मील का पत्थर साबित होगा। यहाँ पर इवेंटस्थान को बहुत से लोग आपसे जुड़ना चाहते हैं, आपकी वेबसाइट होनी चाहिए, आपकी ऑर्गेनाइजेशन होगी भी, लोगों को मालूम होना चाहिए, कोई आपको जानता है, केयर ऑफ होकर आपके बीच में ना आए, बल्कि आपको हर बजट के लोगों तक अप्रोच करना, जो सरकार का काम होता है कि समाज में अंतिम पादान पर खड़े हुए व्यक्ति की चिंता करना, नरेंद्र मोदी जी की सरकार कर रही है, उस तरह आपको भी हर बजट के लोगों की लिए चिंता करना। दिक्कत ये होती है कि जिसकी कंपनी जितनी बड़ी होती जाती है पीछे लोग उतने छूटते जाते हैं, आपकी कोशिश होनी चाहिए। दूसरी बात, एक अच्छी बात मुझे लगी कि जो वेस्टेज है, चाहे वो फूड का हो, आप जाइए, मैं कल एक इफ्तार पार्टी में दिल्ली में गया था, 100 लोग थे, मैं पीछे निकल कर गया तो देखा बनाने वाले, परोसने वाले, वो भी 100-150 लोग हैं, और इतना खाना बचा हुआ था। खैर, अब हमारा मुल्क संपन्न है, हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ कोई दिक्कत है, दुश्वारी, लेकिन अन्न का एक दाना भी वेस्टेज न हो, इसकी कोशिश भी आपको करना चाहिए। इवेंट के साथ सोशल वर्क, इवेंट के साथ आप कहीं पर इवेंट कर रहे हैं, बड़ा इवेंट कर रहे हैं, क्या आप ही के पंडाल में आप कोशिश कर सकते हैं कि जिनकी हैसियत नहीं हो आपके पंडाल में आकर शादी रचाने की, ऐसे 100 जोड़ों की शादी आप वहाँ करा दे सकते हैं, ऐसे 50 लोगों को अपना स्थान एक दिन के लिए, अगर आप कोई स्थान तय करते हैं तो आपको 10-12 दिन लगते हैं, फिर उसको हटाने के लिए भी मिनिमम 5-6 डे आपको लग जाते हैं, तो आप ये भी कोशिश कर सकते हैं कि समाज के उन वर्गों की चिंता करें जिनकी रीच आप तक नहीं है, और उसी पंडाल को आप समाज के उन वर्ग के लोगों को समर्पित कर सकते हैं। एक मैंने सिर्फ आइडिया आपको दिया है, ऐसी कोशिश कर सकते हैं आप, वेस्टेज ना हो फूड, इसकी कोशिश कर सकते हैं। ऐसे आसान काम नहीं है, ये मुश्किल काम,
मैं जो आपको कह रहा हूँ ये कोई आसान काम नहीं है, लेकिन मुश्किल काम ही अगर आप करेंगे तो आपकी चर्चा ज़्यादा होगी। आज मैं मानता हूँ कि इस ओकेज़न पर जब मैं यहाँ आया तो मैंने पूछा कि भाई आपको यहाँ पर कहना क्या है, क्या चर्चा है, तो उन्होंने कहा साहब आपको इनॉग्रेशन करना है। तो ठीक है, मैंने इसको स्वीकारा, लेकिन आते हुए मैंने इन सब चीज़ों के बारे में पूरी बारीक जानकारी ली, लेकिन इन जानकारियों के बावजूद मैं ये कह सकता हूँ कि जितना मैं कह रहा हूँ उससे ज़्यादा जानने वाले नीचे लोग बैठे हैं जिनको इस विषय के बारे में ज़्यादा ध्यान है। तो मैं फिर से अरशद हुसैन साहब का, बग्गा साहब का, इनकी पूरी टीम का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे ये अवसर दिया। और लोग कहते हैं कि एक इवेंट मैनेजर से मिलना और 1,00,000 व्यक्ति से मिलना बराबर है, तो यहाँ पर जो लोग आए हैं वो बड़ा बड़ा इवेंट करते हैं, तो उनसे मुलाकात हुई। और मैं उम्मीद करता हूँ कि अगली बार जो 2018 का आप इवेंट का ये कन्वेंशन आप करेंगे तो आपकी कंपनी और आपका ये फोरम इतना बड़ा होगा कि वर्ल्ड में इसकी गिनती होगी, ऐसी कामना करता हूँ। अरशद साहब ने मुझे बताया कि मुझे भी इस ऑर्गेनाइजेशन की ऑनरी मेंबरशिप दी है, तो सियासत के बाद एक काम मुझे आज अलग से मिल गया है। मेंबरशिप कैसी होगी मुझे मालूम नहीं, जब जब आपका बड़ा इवेंट होगा तो मुझे भी वहाँ ले जाएंगे, मुझे जानकारी देंगे, या सिर्फ नाम की मेंबरशिप होगी मुझे नहीं मालूम अरशद साहब ने क्यों दी है। अगर ये मेंबरशिप दी है तो मुझे कई इवेंट अटेंड करने का भी मौका आपके ज़रिए मिल जाएगा, जब जब मेंबर जहाँ जहाँ जमा होंगे मैं भी इंशाल्लाह ज़रूर वहाँ हाज़िर होने की कोशिश करूँगा। आपने मुझे बुलाया, मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। जय हिंद। बहुत बहुत शुक्रिया सर। एंड दिस ब्रिंग्स मी टू द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द प्रोग्राम। मे आई नाउ हैव द ऑनर ऑफ रिक्वेस्टिंग आवर गेस्ट ऑफ ऑनर मिस क्रिस्टी मैकॉर्मिक, द इलेक्शन कमिश्नर US गवर्नमेंट, टू काइंडली प्लीज कम अप ऑन द डायस एंड एड्रेस द गैदरिंग। मैम, लेट अस ऑल पुट आवर हैंड्स टुगेदर। थैंक यू सो मच। इट्स अ प्लेजर टू बी हियर फ्रॉम द यूनाइटेड स्टेट्स and to be able to join you in this, I think, third convention now for Forum. So congratulations to you all. This is an important organization. When you come together as a group to promote your business, I think you become much stronger, and as a result, will attract a lot more business for this area. I apologize that I don't speak your language, but Dil se, from my heart, I want to thank you for having me able to speak today. It's a nice relief not to speak about American elections for a change. It's been a busy year for me in the United States with the election there. I want to just impart to you my experience coming to Rajasthan. I first came to Rajasthan almost 10 years ago. As a tourist. I'm here with a friend, my friend Carol Romanowski, who's a professor, and she actually introduced me to the Indian culture when we watched the movie Lagan together a long time ago. And this created in me a desire to come to India and to see this great country. So I planned a trip with my family, and we came over. We hired a car and a driver. Our first experience with our first driver was not good. We got lost, very, very lost. We were on our way to Rajasthan, and the driver, he met us in Gujarat state, did not speak the local language, could not read the signs, could not communicate. He wasn't communicating with us. He wasn't able to find out where we were going. Eventually, we got someone to help us find us back our way back to the highway. And when we got to Udaipur, I called the company and said, I'm firing you.
I have 3 weeks, a three-week trip in India, and I'm not spending it with this driver. And the company said, please give us a second chance. We'll send you a different driver. So they did. They sent us a young man. Some of you may know him. His name is Ramesh Meena. He was from a village. He was driving for another company. But this young man gave us the trip of a lifetime because he understood what we wanted as clients. He understood how to communicate with us, to show us the things we wanted to see. He showed us the real Rajasthan, not just the tourist areas, but the actual places where real Rajasthanis go, how they live. And he made a change for the better in our trip. I said to this young man, why are you working for this other company? You understand what people want. You understand what clients are looking for. Why don't you start your own business? And lo and behold, he did. And he's now a partner supporting this organization. And he's had a huge success, and I'm very proud of him. It's not easy to start a business from nothing. And I think a lot of you out there have done that. You've started down low, and you've persevered, and you've created something. This organization is also creating something. Something of excellence, something of quality, something that will attract more visitors to this area. Rajasthan is a world-class global destination. It has so much to offer, both for local people, for weddings, for events, for meetings, for conferences, for tourists, whether it's India by car and driver or some other organization. You all are ambassadors to the outside world, to the global tourist, to the global client. And I've seen huge changes over the past 10 years in this country. This is my fourth visit to India, and I have to say it is looking better and better all the time. I would like to say it's mostly in the past 2 years I've seen it cleaned up, and I think that the tourists will appreciate that, your clients will appreciate that. So I want to thank you for all the hard work you do. Thank you for hosting this organization and being a member of it. It's important moving forward to bring more clients and more business to this beautiful, beautiful part of India. So thank you very much for having me. Thank you for being ambassadors, and I wish you all the best in your conference. Thank you.